दोस्तों यू तो जीने के लिए हम सभी जी लेते हैं लेकिन हम मेंसे कुछ ऐसे लोग होते हैं जो जिन्दगी को हमसे कुछ करीब से देखते हैं जिन्दगी को हमसे ज्यादा समझते हैं और ये लोग चार पल की जिन्दगी से जब एक जिन्दगानी का साराश अपने शब्दों में उतार लेते हैं तो इन लोगों को हम कवी बुलाते हैं और ऐसे ही एक कवी की कुछ इने चुने शब्द आज हम आपके सामने लाएं I am proud to present my dear friend Arwa Rangwala Vakharia's Ruhani Vispurs नमस्कार आदाव सच्रियकाल वनकम दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त जगदीश आज मैं आपके बीच कुछ ऐसी बीती भूली बिसरी यादें छेड़ना चाहता हूँ ने दिल के कोने में एक खास जगा पर छिपा कर रखी हुई है और कभी कभी हम दिल के संदूख में रखी उन यादों को फिर बाहर निकालते हैं और बड़े मुहबबत से बड़े हसरत से उन पनों को निहारते हैं याद करते हैं जी हाँ मैं स्कूल की बात कर रहा हूँ इन्ही यादों को बहुत ही खुबसूरत शब्दों में पिरोया है हमारी मारूफ और चहेती सिंगापुर की उभरती हुई शायराने जी हाँ मैं अर्वा की ही बात कर रहा हूँ तो लीजे उनके शब्दों में इस नाचीज की जुबानी कुछ बातें भुली हुए हर गलती का एक नया बहाना और फिर सबकी नजर में आ जाना एक्जाम की पूरी राद जागना फिर भी सवाल देखकर सर खुजलाना मौका मिले तो क्लास बंक करना फिर दोस्तों के साथ कॉफी भी ने जाना उसकी जहलक देखने रोज सुबे आना देखते देखते अटेंडेंस पूल जाना हर पल एक नया सपना आज जो तूटे फिर भी है अपना वो स्कूल के दिन याद करके इन पनों को फिर जिन्दगी भर मुस्कुराना वह वह मजा आगया मुझे तो ये कविता बहुत पसंद आई उम्मीद आपको भी एक विता बहुत पसंद आई होगी तो बहुत बहुत मुबारक बाद अरवाह खूब पडियां ऐसे ही लिखते रहिये और हम सब का मन और रंजन करते रहिये I often wonder who am I, who am I in this world and then I remember some wise words that were said by my friend Arwa I am but a speck of dust will be blown away aimlessly I am but a bubble in the ocean will be burst with the upcoming wave I am but a drop of tear will be absorbed in the corner of a kerchief I am but a needle will be lost in the haystack I am but a moment will be replaced by the next one I am but a shadow will be gone when darkness reigns I am but a bag of bones and flesh will be merged with the earth I am but an inflated ego will be destroyed but by my ego I wish you a very very happy birthday Arwa May you have a lovely life ahead and lots and lots of love to you You've been a, I think from the day we met or the day we spoke we just connected and then we continued being friends From then on you are such a lovely person to know and I am glad I know you Здоровья CBS B sector Long story Love Don't before me We see There are a transf thr jap I am हमारी इस उभर्ती और नायाब कभी अर्वा की कुछ पंक्तियों में आपको नज़र आएगा तो चलिए सुनते हैं अर्वा की लिखी हुई एक छोटी सी कभीता बिर्यानी के चावल में, खीर की मिठास में, बुहे के छोट में, घर की जोखट पर पर्दों की लहरों में, पंकों की दूल में, उस छोटी सी मसकान में, इस तनहा आसों में दिल की गतराहत में, दिन को रात में ढलते हुए, रात को दिन में बदलते हुए जब ना राथ हो ना दिन हो मैं तुम्हें दिखू या ना दिखू मेरे बच्चें मैं तुम्हारे साथ हो माजुला सिंगपूरा जै हिन भोले सो निहाल सथ श्रियकाल आपका एक लाल रंग का पासपोर्ट है You bleed blue during a cricket match तो अड़ते दिल भी पंजाबी है आपको अपना आइस काचंग बहुत पसंद है You love your ice gola too लसी दा ग्लास से आलू दे प्रांथे भी आपकी माटी भी आपको बहुत पयारी है You love your Rajdhani also और टो रिक्षा द सफर भी आप एक देश में पैदा हुई You grow up in another So there you have it friends Some amazing works of poetry recited so beautifully by our friends and I thank each one of you But this is where our journey with Ruhani Whispers comes to an end But before I say goodbye I'd like to read one small poem written by Allah I'm not a Gandhi Luther or even a Teresa whom generations to come will remember Ordinary but humane May I always remain All I offer is a tight hug a ray of hope and a warm smile to make our journey worthwhile Thank you so much friends I hope you enjoyed that Arwa, happy birthday Goodbye If you're glad you missed If you're not a Shravya How are you? झाल झाल